পশ্চিমবঙ্গে প্রেক্ষাগৃহে মুক্তির পর আনুষ্ঠানিক নিষেধাজ্ঞা থাকা সত্ত্বেও চলচ্চিত্র নির্মাতা বিবেক রঞ্জন অগ্নিহোত্রীর ছবি দ্য বেঙ্গল ফাইলস দেশব্যাপী মুক্তির প্রায় এক সপ্তাহ পরে শনিবার তেরোই সেপ্টেম্বর কলকাতায় প্রথম হলো এই ছবির প্রিমিয়ার শো কেন্দ্রীয় সংস্কৃতি মন্ত্রকের অধীনে পরিচালিত জাতীয় গ্রন্থাগারের কমপ্লেক্সে অবস্থিত ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির ভাষাভবন মিলনায়তনে বিকেল চারটে কেবল আমন্ত্রণ ভ্রমণকারীদের জন্য এই বিশেষ অনুষ্ঠানটি অনুষ্ঠিত হয় কিন্তু তার আগে গোটা ন্যাশনাল লাইব্রেরি যেন রণক্ষেত্রে পরিণত হয় দুটি কেন্দ্রীয় সংস্থা বাহিনী মোতায়েন করা হয় একটি কোম্পানি সিআরপিএফ ও আরেকটি সিআইএসএফ ওই মুহূর্তে গোটা ন্যাশনাল লাইব্রেরি চত্বর কেন্দ্রীয় বাহিনী ঘিরে রাখে যাতে করে কোন রকম অপ্রীতিকর ঘটনা না ঘটে কলকাতায় এই ছবি লঞ্চের সময় যে ঘটনা ঘটেছিল তা দেখেছিল গোটা বিশ্ব তার পুনরাবৃত্তি করতে চায় না সংস্থা সেই কারণেই কেন্দ্রীয় বাহিনী দিয়ে পুরো ন্যাশনাল লাইব্রেরি ঘিরে রাখা হয় এ যেন রণক্ষেত্রের আকারেই কার্যত পরিণত হয় ন্যাশনাল লাইব্রেরি তবে এক্ষেত্রে উদ্যোক্তারা জানান এই ছবি বাংলায় দেখানো হোক যাতে কোনো রকম বুঝতে অসুবিধা না হয় সাধারণ মানুষের উদ্ভিব হয়ে আছে মানুষ তবে যে সকল আসন আছে তার থেকে প্রচুর মানুষ সারা দিচ্ছে এই ছবির মুক্তিকে ঘিরে প্রিমিয়ার শোকে ঘিরেই ইতিমধ্যে তৈরি হয়েছে মানুষের মধ্যে উন্মাদনা পাশাপাশি এই ছবি দেখার জন্য ইতিমধ্যেই পাঁচ হাজার জন আবেদন করেছেন এখন দেখার বিষয়ে কতজন এই ছবি দেখতে পারেন সিনেমা মে কার ক্যামেরা গেছে क्रिएटिव आर्ट्स एक साथ आके एक सिनेमा बना रहे सिनेमा के मेरिट्स और डिमेरिट्स की बात हम आज तक कर ही नहीं पाए क्योंकि हमें सिर्फ यही पूछा गया कि आपकी फिल्म ये है क्या आपकी फिल्म वो है क्या और जिस तरह से आज भी ये शूटिंग हो रही है मुझे बहुत दुख हो रहा है इस बात का एक सिनेमा है सिनेमा को सिनेमा की तरह देखना चाहिए उसी की तरह ग्रहण करना चाहिए सिनेमा से बहुत ज्यादा क्रांति आ सकती है सिनेमा से एक बहुत अलग लेवल का एक्सपोजर मिल सकता है सोसाइटी को एक आईना दिखाने का काम हमेशा सिनेमा करता आ रहा है तो उसमें इतना सब लोगों को तो क्यों आश्चर्य हो रहे हैं और क्यों इस तरह के सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं इस बात का मुझे आश्चर्य है बहुत अच्छी स्क्रीनिंग हो रही है ऊपर मैं काश आप लोग आज ये फिल्म देख पाते लेकिन आप सब लोग यूर ऑन जॉब यू आर वर्किंग आई अंडरस्टैंड दैट But hoping and praying that very soon आप सब लोग ये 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 फिल्म देख मैं मैं एक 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 बात बात कहना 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 चाहता हूं। तो ये कहना चाहता चाहता कि ने वो करके ही आया जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज नहीं कर पाई आज डायरेक्ट एक्शन डे भारत का बच्चा बच्चा उसके बारे में जान गया गोपाल मुखर्जी के बारे में बच्चा बच्चा जानता है राजेंद्र लाल रॉय चौधरी के बारे में बच्चा बच्चा जानता है बंगाल पे क्या बीता है बंगाल का कितना है इसके बारे में आज पूरे भारत के लोग जान गए हैं इस आवाज को जितना यहाँ की सरकार दबाने की कोशिश करेगी उतनी बुलंदी से यह आवाज उठेगी और मैं बंगाल के चुछ सारे चुछ लोगों चुछ से अपील करता हूँ बंगालियों से चुछ अपील चुछ करता हूँ कि ये आपकी फिल्म है अब आप एक ऐसा मूवमेंट शुरू करिए कि अब ये जो सरकार द्वारा गुंडागर्दी है कि आज ये फिल्म नहीं रिलीज होने देंगे वो नहीं रिलीज होने देंगे इसको बंद करने की जिम्मेदारी अब आपके हाथ में है हमने फिल्म बना दी है पर बंगाल में दिखाई जाए इस बात की जिम्मेदारी आपकी है और जो 600 लोग अंदर फिल्म देख रहे हैं सीढ़ियों पे जैम पैक के अंदर ये एक बहुत बड़ी क्रांति है यहाँ से एक नया रेवोल्यूशन शुरू होता है रही। रही। एक नई बिगनिंग शुरू ब्यूरो ब्यूर। रिपोर्ट नोबेल बांग्ला